ये वाली जगह जो है ये है सुखना चोए के करीब। सुखना चोए यानी कि डैम वाला जो गेट है उन पे विजिट करें, क्योंकि सुखना लेक काफ़ी बड़ी है यार। इसके हर एक पॉइंट में काफ़ी कुछ जानने के लिए, काफ़ी कुछ नॉलेज का भंडार यहाँ पे रखा हुआ है। तो दोस्तों चंडीगढ़ को यूं ही बायोडाइवर्सिटी, फ्लोरा फोना और इसके साथ साथ माइग्रेटरी बर्ड की जो है एक बसेरा यूं ही नहीं कहा जाता, क्यों ग्रीनरी जो देख रहे हो अभी कुछ ड्राइड एरिया भी है, बट हालांकि लेक के नीचे वाली साइड वहाँ पे पानी है और यहीं से डैम वाला गेट है नीचे वाली साइड। बट यहाँ पे अलग ही मज़ा है यार। बरसात के टाइम पे ये लेक काफ़ी ज़्यादा इसका जल स्तर बढ़ जाता है। वैसे अभी तो घट गया है, सर्दी के टाइम पे घट जाता है, बट ध्यान रखें बरसात के टाइम पे। के करीब तो यहाँ पे हो ही गया होगा, और कम से कम 2 से 3 बजे का ये टाइम है। मैं आपको ऑन द रिकॉर्ड आपको वीडियो यहाँ पे बना रहा हूँ। है वैसे देखिए नीचे वाली साइड भी वो वाला किनारा है। यहाँ से देखिए जीता जाग का प्रमाण है कमल का, और पीछे ये जो पानी है धीरे धीरे मड वाटर है और पूरी लेक है। तो दोस्तों वीडियो को जरूर शेयर करें, आप हमें फॉलो ज़रूर करें इंस्टाग्राम और फेसबुक में, और साथ ही साथ सब्सक्राइब जरूर करें रजत ट्रैवलर के नाम से। नीचे मेन पॉइंट है लेक का, जहाँ से अक्सर एंट्री भी करते हैं। अगर आप पंचकुला से आ रहे हो तो उस वाली साइड से एंट्री कर सकते हो, और नीचे लेक में वैसे मेन जो वहाँ की कोशिश करता रहता हूँ कि आपसे डेली कुछ ना कुछ चीज़ें शेयर करता रहूँ, ताकि वो मेरे बेनिफिट के लिए भी हो जाएगी, आपके बेनिफिट के लिए भी हो जाएगी। और हाय दोस्तों, वेलकम बैक टू रजत ट्रैवलॉग। आप सभी का स्वागत है। अभी हम आगे हैं लेक के ईस्ट वाले जोन, और यहाँ से आपको माइग्रेटरी बर्ड वाली बहुत सारी स्पीसीज दिख जाएगी। ये वाली जगह जो है ये है सुखना चोए के करीब। सुखना चोए यानी कि डैम वाला जो गेट है उसके ठीक इनसाइड वाली साइड जा रहे हैं। फर्स्ट बार जा रहे हैं हम, और बहुत सारे लोगों को इस जगह के बारे में पता भी नहीं है। वैसे भी अगर आप सुखना लेक आए हो तो ज़रूर यहाँ पे विज़िट करें, क्योंकि सुखना लेक काफ़ी बड़ी है यार। इसके हर एक पॉइंट में काफ़ी कुछ जानने के लिए, काफ़ी कुछ नॉलेज का भंडार यहाँ पे रखा हुआ है। तो दोस्तों चंडीगढ़ को यूं ही बायोडाइवर्सिटी, फ्लोरा फोना और इसके साथ साथ माइग्रेटरी बर्ड की जो है एक बसेरा यूं ही नहीं कहा जाता, क्योंकि ये आप पीछे देख रहे हो आप पूरी बायोडाइवर्सिटी है। यहाँ पे हर्बल प्लांट है, हर्बल प्लांट के साथ ग्रीनरी जो देख रहे हो अभी कुछ ड्राइड एरिया भी है, बट हालांकि लेक के नीचे वाली साइड वहाँ पे पानी है, पानी भी भरपूर मात्रा में है, जहाँ पे क्रूज़ और बोट भी चलती है। तो इस मैन मेड में जो है बायोडाइवर्सिटी यार, और चंडीगढ़ जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसका काफ़ी रोल है। टी.एल. वर्मा जो कि उस टाइम पे उन्होंने जो लेक ये बनाई थी बहुत ही अच्छे तरीके से यहाँ पे वेल डेकोरेट की थी, और हर लेक के पॉइंट पे आपको वहाँ पे लेक की अवेयरनेस के लिए अलग से मैसेज मिल जाएगा, मोटिवेशंस मिल जाएगा, और वहाँ पे क्लीनलीनेस का मैसेज भी मिल जाएगा, संदेश भी दिया हुआ है, और बोर्ड में उन्होंने नोटिस भी दिया है। तो उसको ध्यान से पढ़ें और ज़रूर इम्प्लीमेंट करें, क्योंकि उन्होंने कहा है कि सुखना लेक को स्वच्छ रखें। अगर इस लेक को स्वच्छ रखेंगे तो आप भी बिल्कुल हेल्थी रहेंगे, और यहाँ पे बिल्कुल भी गंदगी ना फैलाए। बाकी देखिए पीछे पेड़ है, हरे भरे पेड़ है, और यहाँ पे हवा चल रही है। ये है ईस्ट वाला पॉइंट है, यानी कि पंचकुला वाली साइड वाला ये पॉइंट है लेक का टॉप। जो ईस्ट वाली साइड बात की जाए तो यहीं से अक्सर बहुत सारे टूरिस्ट जाते हैं सैर करने, यहाँ से अलग अलग बायोडाइवर्सिटी को अपने कैमरे में कैद करने के लिए। अगर आप प्रोफेशनली फ़ोटोग्राफर हो तो यहाँ पे आ सकते हो, और इन माइग्रेटरी बर्ड की स्पीसीज़ की बड़े बड़े जूम लेंस है उनसे फ़ोटो ले सकते हो। तो ज़रूर आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। जो फोटोग्राफर है वाइल्ड लाइफ फ़ोटोग्राफी के लिए बहुत ही प्यारा ये जगह होने वाली है। अलग अलग किस्म के यहाँ पे पेड़ है पीछे वाली साइड, वहाँ पे देखिए कुछ ड्राइड एरिया है, और यहीं से डैम वाला गेट है नीचे वाली साइड। इन्होंने देखिए वॉकिंग पॉइंट बनाया हुआ है, बहुत ही प्यारा वॉकिंग पॉइंट है ईस्ट वाली साइड। यहाँ पे वॉक करने का फ़ायदा ये है कि आपको बायोडाइवर्सिटी, ग्रीनरी, जो फ्लोरा फोना है, नेचर है, यहाँ की वाइल्ड लाइफ पूरी मिल जाएगी। और यहाँ पे पीछे है खिले हुए कमल।
यानी कि जो कीचड़ में खिलते हैं लाल कलर के भी होते हैं, बट ये यहाँ पे वाइट कलर के भी है। मे बी यहाँ पे लाल कलर के भी होंगे, बट यहाँ पे अलग ही मज़े है यार। बरसात के टाइम पे ये लेक काफ़ी ज़्यादा इसका जल स्तर बढ़ जाता है। वैसे अभी तो घट गया है, सर्दी के टाइम पे घट जाता है, बट ध्यान रखें बरसात के टाइम पे। पर यार हर कुछ ही यहाँ पे जो वाइब है ना, एक किस्म की जानने की, अगर आप इच्छुक हो, जिज्ञासु हो, तो ज़रूर आपको इस लेक में आना चाहिए। पीछे पूरी वैरायटीज़ है, वहाँ से भी बहुत सारे फूल है कमल के जो कि कीचड़ में ही खिलते हैं, तो इनका नज़ारा लेने के लिए भी आप यहाँ पे आ सकते हो। तो शिकारा राइड भी आप कर सकते हो। नीचे लेक है, वहाँ पे 250 से लेके 350 तक अलग अलग पर पर्सन राइड जो है वहाँ पे दी गई है। बोर्ड सिडको की तरफ से भी, वहाँ पे जो चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन है या टूरिज़्म है उसकी तरफ से भी नोटिस बोर्ड में लिखा गया है कि कितना हम बोर्ड के लिए चार्जेस लेते हैं। बाकी इस एरिया को देखिए यार, पीछे देखिए बैक वाली साइड, ये पूरा एरिया यहाँ पे कमल वाला खिला हुआ दिख जाएगा आपको जब भी आप गेट वाली साइड पे आओगे। और यहाँ पे वॉकिंग के लिए अलग से इन्होंने बनाया है। और ख़ास बात यह है कि अंदर व्हीकल की कोई परमिशन नहीं है, आपको वॉकिंग करके ही जाना पड़ता है, तभी आप नेचर को अधिक तरीके से यहाँ पे सहेज सकते हो। वहाँ पे अलग अलग रास्ते बनाए गए हैं, पूरे अराउंड और सराउंड से ये रास्ते आगे तक चले जाते हैं। यहाँ पे बर्ड पार्क भी है, बहुत सारी माइग्रेटरी बर्ड की स्पीसीज है, खासकर आपको पीकॉक चहचहाते हुए मिल जाएंगे। अभी चंडीगढ़ का टेम्परेचर है 45-46 डिग्री के करीब, तो यहाँ पे हो ही गया होगा। और कम से कम 2 से 3 बजे का ये टाइम है। मैं आपको ऑन द रिकॉर्ड आपको वीडियो यहाँ पे बना रहा हूँ। बाकी आप चैनल को ज़रूर यार सब्सक्राइब करें, रजत ट्रैवलो के नाम से वीडियो को शेयर करें अगर आपको अच्छी लगे, और साथ ही साथ अपने कमेंट करें, अपने लाइक बिल्कुल ना भूलें और आपने कमेंट करना भी बिल्कुल ना भूलें। प्रेस द बेल आइकन बटन, ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुँच सके। तो इस लेक के इस किनारे के इनसाइड पे अभी हम आ गए, और इनसाइड में क्या कितना कुछ है वो हम अभी आपको बता रहे हैं और दिखा रहे हैं। पीछे आपको बोर्ड दिख रहा होगा, यहाँ पे ये बर्ड की स्पीसीज है, इन्होंने बोर्ड लगाया है। जो चंडीगढ़ टूरिज्म है उन्होंने अलग से बोर्ड लगाया है कि ये पक्षी कौन सा है, और इसकी स्पीसीज की पूरी स्पेसिफिकेशन इन्होंने दी है, जितने भी इसके फीचर है, ये कहाँ पे पाया जाता है और इस लेक में भी है, और पूरा आप पढ़ सकते हो और हिस्ट्री भी जान सकते हो। दोस्तों गार्डन की दोनों साइड, नीचे वाली साइड भी ऊपर वाली साइड भी पानी से घिरी हुई है, और बीच में अभी मैं जा रहा हूँ आगे वाली साइड, यहीं से डिस्टेंस वॉकिंग कर रहा हूँ। और सुबह के टाइम यार किसी भी टाइम आ जाइए आप, यहाँ पे अलग ही एक आपको झलक दिख जाएगी, और झलक के साथ यहाँ का ग्लिम्स। वॉकिंग के साथ हेल्थी एनवायरनमेंट है, हेल्थ के लिए भी आपका बहुत ही मतलब टॉप प्रायोरिटी मैं रखना चाहता हूँ कि यहाँ पे आपकी हेल्थ जो है बिल्कुल भी एक तंदुरुस्त रहने वाले हो आप बिल्कुल। और साथ में उस साइड भी कमल खिले हुए हैं, ये भी वाइट कमल है, क्योंकि इस लेक में वाइट कमल मैं ज़्यादा कर देख रहा हूँ। अभी रेड कमल जो है मुझे दिखे नहीं है। वैसे देखिए नीचे वाली साइड भी वो वाला किनारा है, यहाँ से देखिए जीता जागता प्रमाण है कमल का। और पीछे ये जो पानी है धीरे धीरे मड वाटर है, और इसमें पाँव धंसने का भी काफ़ी ज़्यादा चांसेस रहते हैं, बट यहाँ पे आप दूर से ही यहाँ पे फ़ोटो खींच सकते हो और देख सकते हो इसको, और निहार सकते हो, अपना फ़ोटो कैप्चर कर सकते हो। पूरा एक ग्रीनरी जो है, ग्रीनरी चंडीगढ़ को अलग बनाती है। मैं अपनी हर वीडियो में आपको बताता रहता हूँ और दिखाता भी रहता हूँ, तो ये सारा प्रमाण इसी का है पूरा। देखिए दोस्तों कितने हेक्टेयर तक ये पूरा फैला हुआ है, और कितना ज़्यादा जो है यहाँ से ऊपर तक ये फैला हुआ है कम से कम। और लेक का यहाँ पे नज़ारा ही यार कुछ और है। यहाँ की स्पीसीज़ भी, प्लांट की स्पीसीज़ भी है, बर्ड की तो मैंने बताई, बट यहाँ पे प्लांट की स्पीसीज़ आप देखोगे तो मतलब यहाँ आके पूरा हैरान कर देने वाली ये पूरी लेक है। तो दोस्तों वीडियो को ज़रूर शेयर करें, आप हमें फॉलो ज़रूर करें इंस्टाग्राम और फेसबुक में, और साथ ही साथ सब्सक्राइब ज़रूर करें रजत ट्रैवलो के नाम से।
तो लिंक जो मैं डिस्क्रिप्शन में वैसे डाल दूंगा, आप यूट्यूब में ज़रूर वहाँ पे जाके ज़रूर जो है विज़िट ज़रूर करें। और फेसबुक पेज में वैसे मैं कंटिन्यू आपके साथ जुड़ा हुआ रहता हूँ, अलग अलग चीज़ें आपको यूनिक चीज़ें बताता रहता हूँ। अगर आपको जब भी मौका मिले तो ज़रूर यार सुखना लेक तो ज़रूर घूमिए, बट इस लेक का पूरा एक आप चक्कर लगा के ज़रूर यहाँ पे इस चीज़ को ज़रूर एक्सपीरियंस कीजिए, क्योंकि इसके बीच में भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो देखने लायक है, साइट सीन है, खासकर फोटोग्राफी के लिए तो बहुत ही मस्त चीज़ें हैं। और आप मेडिटेशनल वे से भी यहाँ पे मेडिटेशन कर सकते हो बहुत ही आराम से। ये देखिए कुछ ऐसा नज़ारा है इसका। भाई हम जंगलों के बीचों बीच, पीछे भी देखिए जंगल ही जंगल है और उस साइड पानी है, कमल है, कमल के साथ यहाँ पे लेक का नज़ारा है और प्यारा प्यारा सा व्यू है। और यहाँ पे पूरा मेडिटेशन और बिल्कुल पीसफुल एरिया यहाँ पे है। सबसे ज़्यादा सुकून आपको यहाँ पे चंडीगढ़ में सुखना लेक के करीब करीब मिल जाएगा। बहुत सारे पार्क है, पार्क की वजह से भी जाना जाता है और ग्रीनरी की वजह से चंडीगढ़ तो जाना ही जाता है, तभी इंडिया की स्मार्ट सिटी में इसका नाम भी शुमार है। पीछे देखिए ट्रैक बनाया इन्होंने, छोटे छोटे ट्रैक बनाए, नीचे बर्ड पार्क के लिए भी यहाँ से जाते हैं पीछे से। पीछे पूरा कमल का पूरा एक तालाब जैसा बना हुआ है, बट ये लेक काफ़ी हेक्टेयर पे फैली हुई है, कम से कम 2-3 किलोमीटर के दायरे में फैली हुई है। अभी बैक साइड पे देखिए आपको फिर से आपको ये पूरे कमल दिख रहे हैं, वाइट कलर के कमल है। धूप भी काफ़ी ज़्यादा है और नीचे मेन पॉइंट है लेक का, जहाँ से अक्सर एंट्री भी करते हैं। अगर आप पंचकुला से आ रहे हो तो उस वाली साइड से एंट्री कर सकते हो। और नीचे लेक में वैसे मेन जो वहाँ की अट्रैक्शन है नीचे से स्टार्ट होती है यहाँ तक। तो दोस्तों छोटी सी झलक आपको बताई, ऐसी झलक हम आपको बताते रहेंगे, बट आपको कंटिन्यू जुड़े रहना होगा रजत ट्रैवलॉग के साथ। बहुत दिनों के बाद मैं आता भी हूँ, अक्सर बीच में थोड़ा बहुत काम भी होता है तो उसके कारण मैं आपसे ज़्यादा टच नहीं रह पाता, डेली टच नहीं रह पाता। हालांकि मैं कोशिश करता रहता हूँ कि आपसे डेली कुछ ना कुछ चीज़ें शेयर करता रहूँ, ताकि वो मेरे बेनिफिट के लिए भी हो जाएगी, आपके बेनिफिट के लिए भी हो जाएगी। और बहुत सारी चीज़ें हम इकट्ठे एक्सप्लोर कर सकते हैं, उन चीज़ों के बारे में जान सकते हैं, रिसर्च कर सकते हैं उन चीज़ों में सबसे ज़्यादा। तो जुड़े रहिए रजत ट्रैवलॉग के साथ। रजत ट्रैवलॉग को सब्सक्राइब करना ना भूलिए यूट्यूब में, और फॉलो करना ना भूलिए फेसबुक और इंस्टाग्राम में रजत ट्रैवलॉग के नाम से ही। ज़रूर लाइक कीजिए, अपने कमेंट ज़रूर कीजिए, प्रेस द बेल आइकन बटन, ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच सके। और अपने कमेंट तो ज़रूर कीजिए यार। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त एंड देखते रहिए रजत ट्रैवलॉग। एंड जय हिंद, धन्यवाद, जय भारत।